हाय गाइस, तो मैंने ऑर्डर किए हैं अमेज़ोन से कुछ इनर वियर्स फ्रॉम NYKD एंड ट्रस्ट मी, अमेज़ोन ने इसे बहुत अच्छे से पैक करके भेजा है सिक्योर, सो दैट कि रिवील ना हो कि पैकेट में क्या है। सो मुझे क्वाइट इम्प्रेसिव लगा। सो दीज आर NYKD ब्रास। बहुत अच्छा सपोर्ट है इनका, कवरेज वगैरह बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आप चाहते हो कि मैं इस पर डिटेल्ड वीडियो बनाऊँ तो मैं ज़रूर बनाऊंगी। क्वालिटी इज़ जस्ट अमेजिंग। अर्लियर आई यूज टू यूज़ जॉकी ब्रांड, बट जब से मैंने इसको यूज़ किया ना, आई एम अ बिग फैन ऑफ इट।